सारी बाइक्स दिखा देते हैं आपको। 6R एंड ब्लैक कलर में भाई, ये बहुत प्यारा कलर है, पर ग्रीन है। और बाकी एक सेकंड भाई, यहाँ पे ये ओल्ड शेप बूसा है, बट इसको सुपर बूसा में वो करा हुआ है। एंड बाकी कुछ 300 काफ़ी अच्छी बाइक। अपाचे अच्छी है बट सिंगल पिस्टन है तो मुझे समझ नहीं आती। GT बहुत बढ़िया बाइक। 900 तो प्यार है। 650 एंड भाई की R15M। भाई इसमें क्विक शिफ्टर है ना।